أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا على ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون صدق الله العظيم. سورہ نحل کی یہ آیات ہیں 41 سے لے کر اور 42 سے لے کر 45 تک. ان آیتوں کی تفصیل پہلے آئی, تھوڑا سا خلاصہ اس کا اور بتا دیا جائے گا, اور جو چیزیں رہ گئی تھیں ان کا بھی اس میں تذکرہ ہوگا. یہ آیت نمبر جو 41 ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جن لوگوں نے ہجرت کی اللہ کے لیے جب ان پر بہت ظلم کیا گیا تو مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر وہ حضرات پہلے تو حبشہ چلے گئے, بعد میں آخر میں سب لوگ مدینہ طیبہ پہنچ گئے. تو ان کے لیے اللہ نے وعدہ فرمایا تھا, ایک دنیا کا وعدہ ایک آخرت کا. دنیا کا وعدہ لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً, ہم ان کو بہترین ٹھکانہ دیں گے دنیا میں. مشکلات تو ان کو وہاں بھی آئی پہلے, لیکن جو وعدہ تھا وہ پورا ہوا کہ اللہ نے ان کو بہترین ٹھکانہ دیا رہنے کے لیے, گھر باقی چیز. دوسرا وعدہ تھا ولا اجر الاخرت اکبر, آخرت کا جو اجر ہے ثواب ہے یہ اس سے بہت بڑا ہے, یہ ان کے لیے آخرت میں ہے, یہ وعدہ اللہ نے فرمایا ہے. لو کانوا یعلمون, فرمایا کاش لوگ اس چیز کو جانتے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان مجاہدات پر ان محنتوں پر کتنا دینے والے ہیں اس کا اجر مرنے کے بعد آخرت میں عالم برزخ میں. پھر فرمائے ان کی صفتیں کیا کیا تھیں مہاجرین کی, الذین صبروا وعلی ربهم یتوکلون, یہ لوگ بڑے صابر تھے, اعمال پر پابند تھے, گناہوں سے بچتے تھے اور تکالیف پر صبر کرتے تھے. وعلی ربهم یتوکلون, اپنے پروردگار اور اپنے رب پر یہ مکمل بھروسہ کرتے تھے, یعنی ان کا توکل جو تھا وہ اعلیٰ درجے کا تھا. پھر اس کے بعد ایک اعتراض کا جواب آیا, وہ یہ ہے کہ مکہ شریف کے رہنے والے لوگ کہتے تھے کہ اگر اللہ تعالیٰ کو نبی بھیجنا تھا تو کسی فرشتے کو بھیجتے. اس کا جواب دیا اللہ تعالیٰ نے کہ ہم نے آپ سے پہلے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنے نبیوں کو بھیجا, رسولوں کو بھیجا, وہ سب انسان تھے, فرشتوں کو ہم نے نہیں بھیجا. تو اہل عرب کو بتایا گیا کہ وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم, ہم نے نہیں بھیجا آپ سے پہلے کسی کو مگر وہ مرد ہی تھے, یعنی فرشتے نہیں تھے, انسان تھے, اور انسانوں میں بھی مرد, یعنی کسی عورت کو اللہ نے نبی نہیں بنایا. نوحی الیہم, ہم نے اپنا پیغام ان کے پاس بھیجا. تو اہل عرب سے کہا جا رہا ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, اے اہل عرب اگر تم پڑھے لکھے نہیں ہو تو جاننے والوں سے پوچھ لو, یہود و نصارہ سے پوچھ لو, بالخصوص یہود سے, کہ ان کے یہاں پڑھائی کا سلسلہ پہلے سے چل رہا تھا.
हत्ता कि जब हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तैयबा तशरीफ़ ले गए तो यहूद के बाकायदा मदारिस थे, जैसे हमारे यहाँ मदारिस होते हैं, असातिज़ा होते हैं, तलबा होते हैं, एक निसाब होता है, तो बाकायदा दर्ज दिया जाता था उसका। तो आप कभी कभी वहाँ भी तशरीफ़ ले जाते थे, वो जहाँ के असातिज़ा थे वहाँ जो उलमा यहूद, तो उनसे आप हज़रत उनको दावत देते थे इस्लाम की, दीन की, और उनसे फरमाते थे तौरात खोल के देखो मेरे बारे में कुछ लिखा है या नहीं है। तो कभी वो इनकार करते थे, कभी छुपाते थे, लेकिन जो उनमें से नरम दिल थे वो इकरार करते थे कि बिल्कुल हमारी किताबों में आपके बारे में वाज़ह अलामतें लिखी हुई हैं। अलबत्त यहूद ज़िद की वजह से, लालच की वजह से इस चीज़ का इजहार नहीं करते हैं ताकि आवाम नाराज़ ना हो जाए। तो बहरहाल बहुत सारे खुशनसीब ऐसे थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। तो फरमाया कि अहले ज़िक्र से पूछो, अहले इल्म से पूछो। तो यहाँ से एक आम हुक्म निकला कि जिस आदमी को कोई मसला मालूम नहीं तो वो पूछे जानने वालों से, तो उनसे पूछे और फिर उस पर अमल कर ले। बिल बय्यिनाति वज़्ज़ुबरी, इसके दो माने हैं। एक मतलब है कि हमने नबियों को भेजा दलाइल के साथ, किसके साथ, मौजज़ात के साथ, वज़्ज़ुबर और किताबों के साथ। तो इनको बताया जाता है कि जाके मालूम कर लो यहूद से कि मूसा अलैहिस्सलाम नबी थे और इंसान भी थे, ईसा अलैहिस्सलाम नबी थे और इंसान भी थे, और यहया अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम, और इस तरह से अय्यूब अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिनको अहले अरब बहुत मानते थे। तो कहते हम उसी मिल्लत पर इब्राहिमी हैं। तो उनसे पूछो इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरिश्ते थे या इंसान थे, तो इंसान थे। तो अगर उन पर एतराज़ नहीं है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर क्यों एतराज़ करते हो? तो बहरहाल ये बताया। फिर इस आयत में एक ख़ास अहम चीज़ अल्लाह ने यह फरमाई, वअन्ज़लना इलैका ज़िक्रा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपके ऊपर ये कुरान पाक नाजिल फरमाया, लितुबय्यिन लिन्नास, ताकि आप इसको खोल दें, इसकी वजाहत करें लोगों के लिए। मतलब तो ये है कुरान पाक इजमाल है, इजमाल के माने आए थे इसमें कि कोई बात पूरी वजाहत के साथ लिखी हुई। हाँ, उसके लिए तो अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है। आम किताबों का भी यही मामला होता है, एक सिलेबस है, उसमें एक किताब है, तलबा के सामने किताब है, और अगर अपनी मादरी ज़बान में भी किताब हो तब भी उस्ताद उनको समझाता है ना, तो उस्ताद दर्ज देता है, इतने घंटे उसमें लगा लेता है, एक एक फिर वो लेसन वो कंप्लीट कर लेता है। तलबा सुनते रहते हैं और नोट भी करते रहते हैं, कान लगाकर सुनते हैं। तो अगर खाली किताब से काम चलता तो ये कोचिंग सेंटर और ये कॉलेज और ये स्कूल क्यों बनाए जाते? इसलिए फरमाया ये किताब तो है अल्लाह की, लेकिन इसकी कोई वजाहत करने वाला होना चाहिए। तो वजाहत कौन करे जिसको ये मालूम हो? तो अल्लाह ताला ने किताब भेजी और उस्ताद भी भेजे उसके साथ, और उनको अल्लाह ने ख़ुद पढ़ाया, सनुकरी का फलातन साथ। या तो मामूली कोई मिशनरी बनाते हैं कंपनी वाले, तो फिर उसके बाद जो वो एक गाइड बुक भी देते हैं, फिर एक आदमी भी भेज देते हैं साथ कि वो उनको बताता है कि भाई इसको ये चालू करना है, इसको यूँ कर, किताब होने के बावजूद। तो ये जो अल्लाह की किताब है तो खुद आदमी हल कैसे करेगा? तो जो लोग कहते हैं भाई कुरान शरीफ काफ़ी है, बस अहादीस की ज़रूरत नहीं है, ये उनकी जहालत है। जहालत क्यों है? अल्लाह ताला ने फरमाया वाकीमुस्सलाह, क्या ईमान वालों नमाज़ों की पाबंदी कर लो। ठीक है, माना तो समझ में आ गया नमाज़ों की पाबंदी करनी है, लेकिन नमाज़ पढ़नी कैसे है? क्या तो कुरान पाक में कहीं दो रकात का तज़किरा नहीं है कहीं कि पहले अल्लाह अकबर पढ़ लेना, फिर उसके बाद सना पढ़ लेना, फिर उसके बाद अलहमद पढ़ लेना, फिर जंग सूरह पढ़ लेना, फिर रुकू करना और रुकू में तीन मतलब सुभान रब्बियल अज़ीम पढ़ लेना, फिर समी अल्लाह लिमन हमीदा कहना। मतलब तो यह है कि कहाँ लिखा है? कहीं नहीं। हत्ता कि रकात की तादाद भी नहीं लिखी है, फजर की नमाज़ कितनी रकातें हैं, जहर की नमाज़ कितनी रकातें हैं, असर और मगरिब की नमाज़ें कितनी रकातें, कहाँ कहीं नहीं लिखा है। जुमा के दिन कितनी रकातें पढ़नी है, ईद के दिन कितनी रकातें पढ़नी है। तो ये रकातों की तफसील ये तो अल्लाह के नबी ने फरमाई है। इससे मालूम हुआ कि अगर किसी आदमी के पास सिर्फ कुरान पाक ही हो और वो कहेगा बस मैं डिक्शनरी निकाल के हल कर लूँगा, ठीक है,
लफ्ज़ी तर्जमा तो कर सकता है, लफ्ज़ी तर्जमा तो वो किसी हद तक, तो क्या वो उसके उसकी वजाहत कैसे उसमें से निकलेगी, नहीं समझेगा। तो इसलिए फरमाया कि हमने आपको भेजा। तो कुरान पाक में सिर्फ फरमाया वा अतिमुल हज वल उमरत लिल्लाह, हज मुकम्मल कर लो और उमरा मुकम्मल कर लो, तफसीलात कहीं भी नहीं। ये आपने फरमाया कि सफ़ा मरवा के दरमियान चक्कर लगाने शुरू कहाँ से करेंगे, ये तो नहीं लिखा कुरान पाक में। वहाँ तो सिर्फ इन्ना सफ़ा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह, अब सात चक्कर करने ये कहीं नहीं लिखा। तो बहरहाल खुलासा ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो तरह से कुरान पाक की वजाहत की, एक तो अपने ज़ुबानी मुबारक से और दूसरा अपने अमल से, अपने जी दिखाया कि रुको ऐसे करना, सजदा ऐसे करना है, इतनी रकतें पढ़नी हैं। अहले अरब उनकी ज़ुबान मादरी ज़ुबान थी, मादरी ज़ुबान होने के बावजूद बहुत सारी आयतों में उनका उसको मफहूम तय नहीं कर सकते थे, तर्जमा कर सकते तर्जमा। एक वाक्या मशहूर है, यह सूरह बकरा की आयत है। पहले हुक्म यह था कि जिस शख्स ने इफ्तारी कर ली, अब उसके बाद वो जब तक वो जागता रहे तब तक वो खा सकेगा इशा तक, लेकिन अगर उसको नींद आ गई, क्या आ गई, फिर वो बेदार होगा, बस अब वो नहीं खा सकता। अब वो जाहिर सी बात है, इशा के बाद एक आदमी सो गया, नींद आ गई उसको, तो अब वो सहरी कैसे खाएगा, कि नहीं अब नहीं खा सकते। ये शुरू में था, इसमें मुश्किलात आ गई सहाबा किराम को। फिर अल्लाह ने फरमाया कि ये हुक्म मनसूख है, अब आप नींद करेंगे, सो जाएंगे, उसके बाद आप सहरी कर सकते हैं। बहरहाल उस वक्त एक आयत नाजिल हुई, अल्हम्दुलिल्लाह। और भी कुछ पाबंदियाँ थी रमज़ान के रोज़ों के बारे में, रमज़ान के रातों के बारे में, तो वो सब उठा दी गई। ये आयत नाजिल हुई, अल्लाह ताला ने फरमाया वकुलू वशरबू, ईमान वालों खाओ और पियो, हत्ता उस वक्त तक यतबैन लकुमुल खैतुल अबयद मिनल खैतिल अस्वद मिनल फजर, यहाँ तक कि सफ़ेद खत, ये सफ़ेद जो क्या कहने उसको, सफ़ेद धागा और काला धागा आपस में मुमताज़ हो जाए। मतलब तो है कि अंधेरे में देखोगे तो दोनों एक जैसे नज़र आएंगे, अवलों तो नज़र ही नहीं आएंगे, लेकिन फिर भी अगर आँखों के करीब कर लेंगे तो ज़ाहिर से पता अंधेरा है ना, तो रोशनी आ जाएगी। आप तो कुरान पाक में आए, जब काला धागा और सफ़ेद धागा, तो काला काला नज़र आए और सफ़ेद, तो जब आएगा ना तो बस रुक जाओ, अब खाने की इजाज़त नहीं है, गोया कि रात ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि सफ़ेद धागा सफ़ेद नज़र आ रहा है और काला धागा। सुम्मा अतिमु सियाम इला लैल, फिर तुम अपने रोज़े को मुकम्मल करो रात के आने तक, यहाँ जब रात शुरू हो जाए उस वक्त तो रोज़े से रहो, जब देखा कि सूरज डूब गया मुकम्मल, रात आ गई, तो अब आप इफ्तारी कर लें मिनल फजर। हाँ, ये आया हुक्म, तो जाहिर सी बात है इसका लफ्जी तर्जमा तो हर शख्स समझता था कि अस्वद काले को कहते हैं और खैत धागे को कहते हैं, अब यह सफ़ेद को कहते हैं। तो बहरहाल एक सहाबी दूसरे सहाबी से मिले, तो उनसे कहा कि भाई आप जो है सहरी कब ख़त्म करते हैं। उनने कहा अल्लाह ताला ने तो बहुत आसान किया हमारे लिए, कि आपने फरमाया कि सफ़ेद धागा काला धागा मुमताज़ हो जाए, तो मैंने अपने तकिए के नीचे दोनों धागे रखे हैं, सफ़ेद भी रखा है और काला भी रखा है, मैं तकिया उठा के यूँ देख लेता हूँ कि सफ़ेद और काला मुमताज़ हुआ या नहीं, तो अगर दोनों एक जैसे नज़र आ रहे हैं तो अभी खा रहे हैं, अगर मालूम है कि सफ़ेद भी नज़र आ रहा है, यह सफ़ेद है काला काला नज़र आ रहा है, इसका मतलब ये रोशनी फैल गई है, तो मैं उसी तक खाता रहता हूँ। बहरहाल उस सहाबी ने किसी दूसरे से कहा, यहाँ तक कि बात बात पहुँची हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक। तो अब ये सहाबी थे हज़रत अदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उसके बाद मजलिस में हज़रत अदी तशरीफ़ लाए, और भी हजरात थे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरफ़ देखकर मुस्कुराया, उनकी देखकर तो फरमाया अदी तुम्हारा तकिया बहुत वसी है, तुम्हारा तकिया जो तुम सर के नीचे रखते ना तकिया शांदुगुंद, कि उसके नीचे दोनों धागे आ गए, खैते अबजस भी आ गया, खैते अस्वद भी आ गया। मुस्कुराते हुए फरमाया, वो समझ गया कुछ गड़बड़ हो गया है, तो कहा उन्होंने कहा अर्ज़ किया हज़रत इसका क्या मतलब है, फरमाया
फरमाया देखो आदि, इसका मतलब लफ्जी तर्जमा तो यही है, खैत मन दाग, ये दागे मुराद नहीं है, ये दागे जिससे लोग कपड़े सीते हैं, यहाँ दागे से मुराद ये है कि सुबह सादिक और सुबह काजिब, क्योंकि वो भी उसकी तरह जैसे वो धागा होता है तो धागे की तरह पहले वो पतला सा नज़र आता है, तो यहाँ मुराद है सुबह सादिक और सुबह काजिब। उन्होंने कहा हजरत मैं तो गलत समझा था, अब देखिए लफ्जी तर्जमा तो समझ रहा था और मादरी ज़बान उसकी अरबी थी, लेकिन इस आयत का मफहूम क्या है ये मफहूम उनको मालूम नहीं था। यहाँ धागे से अल्लाह ने कौन सा धागा मुराद, तो कपड़े सीने का धागा मुराद नहीं लिया, बल्कि मुराद लिया खैत अबियज खैत असद सुबह सादिक सुबह काजिब। तो अब देखिए इसकी मादरी ज़बान है ये है, लेकिन फिर भी वो समझा नहीं। तो सुबह सादिक सुबह काजिब क्या है इसकी तफसील मुझे बतानी नहीं है। जब सहरी का वक्त होता है उसके बाद सबसे पहले एक सफ़ेद लकीर सी निकलती है, एक सफ़ेद, और वो होती है मशरिक से चढ़ती है और मगरिब की तरफ यूं जाती है। अब हम लोगों को इसका तजुर्बा तो है नहीं, पहले ज़माने के लोगों को था, क्यों इसे घड़ी वड़ी तो थी नहीं, इसे खिड़की खोल के यूं देखते थे माल फजा के ना सही अंदाज़ा उनका होता था, जैसे सहाबा किराम के ज़माने में। उसके बाद ये तो अब आया भाई, ये मिकात सलात है और ये घड़ी है और ये टाइम हो रहा है, तो बहरहाल ये उसके बाद वो धागा बिल्कुल गायब हो जाता था, वो सफ़ेद जो लकीर थी वो गायब हो जाती थी। तो उसको लिखा सुबह काजिब, झूठी सुबह, क्या यानी अभी सच्ची सुबह। उसके बाद फिर थोड़ी देर के बाद एक और धागा निकलता था, लेकिन वो निकलता था जुनूबन शुमालन, क्या यानी वो यूँ निकलता था, ये तो इससे ऐसे लंगत में निकलता था, वो ऐसे यूँ आता था बेरत में। तो बस देखते थे ओ एक लकीर जा रही यहाँ से वो वहाँ तक मशरक़ की तरफ उफक में, तो उसके बाद वो बढ़ती रहती थी, वो उसमें इजाफा होता रहता था। उसको कहा ये सच्ची सुबह है ये, तो सुबह सादिक उसको कहा। तो जो ही वो सुबह सादिक शुरू हो जाता है तो रात ख़त्म हो गई, अब सहरी नहीं खा सकते। तो अब देखिए इस आयत का मतलब कौन बता सकता था सिवाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐसे एक मरतबा एक आयत नाजिल हुई कुरान पाक में, वो ये है कि जहन्नम से कौन बचेगा, अमन किसको मिलेगा, अमन। तो अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान वाले हैं, वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, उसके बाद उन्होंने अपने ईमान के साथ जुल्म को मिलाया नहीं, जुल्म को उलाएकल उमन अमन वहम मुहतदून, बस अमन इनके लिए है और ये हिदायत पर हैं, इसके अलावा अमन नहीं, इसके अलावा। अब ये लफ्ज़ जुल्म ये समझते थे सहाबी किराम कि जुल्म किसे कहते हैं, किसी को थप्पड़ मारा ये भी तो जुल्म है ना, किसी को डांट दिया ये भी तो जुल्म है, किसी कोई चीज़ खा ली ये भी तो जुल्म के दर्जात हैं। तो सहाबी किराम बहुत परेशान हो गए, अब तो बचना मुश्किल है, अब तो बचना, इसलिए कि कुछ ना कुछ कोताही तो होती है, हालांकि वो तो सहाबा थे महफूज थे, लेकिन इस आयत की वजह से परेशान हो गए, आकर अर्ज़ करने लगे या रसूलल्लाह ससुर, कुरान पाक में यह आयत नाजुल होगी, बहुत परेशानी होगी। हज़रत ने फरमाया क्यों क्या बात है, कहा इसमें फरमाया वलम यलबिसु ईमान बिज़ुल्म, किसी तरह का कुछ भी जुल्म उसने न किया हो, न हैवानों पर, न इंसानों पर, न अपनों पर, न पर, किसी पर खूब जुल्म तनवीन बरए तनकीर ने ले लिया, ज़रा सा जुल्म भी नहीं किया हो क्या, क्या हजरत कुछ ना कुछ कोताही तो होती है, कुछ ना कुछ तो कोताही हो ही जाती है। तो फिर तो हम तो अमन तो है नहीं हमारे लिए, आपने आप समझ गए कि ये आपने फरमाया यहाँ जुल्म से मुराद जुल्म आम जुल्म नहीं, क्या यहाँ जुल्म से मुराद, इसका मतलब कि जुल्म करना जायज़ है, नहीं नहीं, आपने फरमाया यहाँ जुल्म से मुराद शिर्क है, क्या क्यों इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, परवरदिगार ने दूसरी जगह शिर्क को जुल्म अज़ीम फरमाया, तो मुफसरीन ने लिखा यहाँ जुल्म अज़ीम मुराद है, क्या उसको कहते हैं तनवीन बराए तअज़ीम, ये जो दो ज़ेरें लगी हुई है ना ये जुल्म, यहाँ अज़ीम महफूज है, अज़ीम जुल्म नहीं किया, यानी ईमान लाने के बाद वो शिर्क में मुबतला नहीं हो, उसके लिए अमन सामने का फिर तो आसान बात है, फिर तो कहते हम तो शिर्क करेंगे ही नहीं, न करते हैं, ये फरमाया। तो अब देखिए लफ्जी तर्जमा तो सब समझ गए थे, लेकिन अल्लाह ताला क्या फरमाना चाहते हैं इस आयत में, तो इसकी वजाहत किसने की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो अल्लाह ताला ने ज़िम्मेदारी डाली है रसूलुल्लाह सल्लम के ऊपर कि आप कुरान पाक की वजाहत करें, तो आप इरशादात फरमाते थे, सहाबे किराम सुनते रहते थे, और उस ज़माने में लिखने का रिवाज नहीं था, ये पहले भी आया है,
कुरान पाक भी नहीं लिखते थे, सिर्फ हज़रत लिखवाते थे या कोई अपनी मर्ज़ी से कोई सूरत लिखे, बाकी अहादीस लिखे नहीं जाते थे इल्ला माशा अल्लाह। तो ज़्यादा कुव्वत हाफ़िज़ इतना मज़बूत था, जो सुना वो याद रहा, जो सुना वो ऐसे कुव्वत हाफ़िज़ उनके मज़बूत थे, हैरान कुन कुव्वत हाफ़िज़ थे। बहरहाल तो उसके बाद अल्लाह के नबी सस्तम ने जो जितनी वजाहत की, सहाबा किराम ने उन अहादीस को महफूज रखा, याद रखा, फिर ताबीन आए, तब ताबीन आए, सिलसिला चलता रहा। तो ये एक अजीम दौलत है कुरान पाक और अहादीस। तो उसके बाद जो फुकाहे किराम आए, इन्हीं दो चीज़ों को सामने रखकर उन्होंने मसाइल निकालने शुरू किए, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था कि नए नए मसाइल पेश आते रहेंगे। इसलिए अल्लाह ने भी फरमाया फ़सअलू अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अहले ज़िक्र से पूछो, अहले ज़िक्र से, अहले इल्म से पूछो अगर तुम नहीं जानते। तो एक कुछ नए मसाइल भी पेश आएंगे। वो वाक़ आया था कि जब हज़रत मुआज़ इब्न जबल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन भेजा, फिर फरमाया था बिमा तक़ज़ी, तो वहाँ फ़ैसला कैसे करोगे? उन्होंने कहा बिकिताबिल्लाह, अल्लाह की किताब को सामने रख कर फ़ैसला करूँगा। आपने फरमाया अगर वो चीज़ उसमें नहीं मिली, अगर वो चीज़ उसमें नहीं मिली, फरमाया कि फ़बी हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़बी सुन्नत रसूलुल्लाह, आपकी सुन्नत को सामने रख कर मैं फ़ैसला करूँगा। आपने फरमाया अगर उसमें भी नहीं मिला, ऐसा हो सकता है, फरमाया हज़रत आजतहद बिराई, फिर मैं इज्तिहाद करूँगा, मैं देखूँगा इसका हल निकालने की कोशिश करूँगा। आप खुश हुए उस वक्त और अपना दस्त मुबारक आपके सीने मुबारक पर ऐसे करके फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह ताला का, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वफ़्फ़क़ा रसूल रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह का शुक्र है जिसने अल्लाह के नबी के कासिद को ऐसी तौफीक दे दी जिससे उसका अल्लाह भी राज़ी और उसका नबी भी राज़ी। बहरहाल बाद में फ़ुक़हा किराम आए क्या, ओ हज़ारों मसाइल नए नए पेश आए, हज़ारों मसाइल। तो फिर वो कुरान हदीस को सामने रखकर वहाँ से मसाइल निकालते रहते थे। फिर मशहूर हो गए इमाम अरबा, तो उन्होंने तफसील बता दी, फिर किताब सलात को अलग लिखा जिसमें सारी हदीसें जमा कर दी, नमाज के बारे में ज़कात का बाब अलग लिखा, हज का बाब अलग लिखा, खरीद फरोख्त का बाब अलग लिखा, और निकाह और तलाक और ये सारी चीज़ें और वरासत, ये सारे अबवाब अलग अलग लिखे। उसके बाद फिर भी नए नए मसाइल पेश आते रहे। तो नए नए मसाइल पेश आएंगे तब कौन हल करेगा? तो बड़े जो उलमा होते हैं वो जमा हो जाते हैं, अब किसी एक आलिम का काम, वो जमा हो जाएंगे तो उन नए मसाइल को सामने लाएंगे। आज भी ऐसा होता है, फ़िक़ही सेमिनार होते हैं क्या, फ़िक़ही सेमिनार होते हैं, उसमें नए नए मसाइल उसको बाकायदा किताबी शक्ल दी जाती है, तमाम उलमा के उसको भेजा जाता है कि इस पर तहकीक करके लाओ, फिर दो तीन दिन उसमें लगाए जाते हैं, सब लोग आते हैं तो अपने अपने इज्तिहादात और जो भी हो अपनी तहकीकात को पेश करते हैं। एक एक कभी चार चार मसले पर होते हैं, कभी दस मसाइल होते हैं, कभी तीन चार मसाइल होते हैं, फ़िक़ही सेमिनार होते हैं आज भी, तो उसमें नए नए मसाइल पेश आते हैं। सवाल क्या नए मसाइल पेश आएंगे? क्यों नहीं आएंगे? मसलन पहले ज़माने में तो ज़बह करते थे, अब भी करते हैं ज़बह हाथों से, किससे? हाथ में छुरी ले ली, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, लेकिन अब तो हज़ारों बेड़े कटती हैं और लाखों मुर्गे दिन में करते हैं कंपनी वाले, तो जाहिर सी बात है वो एक एक करके ज़बह करेंगे तो ये उनके लिए तो ये मुश्किल है। इसलिए अब मशीनरी का दौर आया है, तो बेड़े लगी हुई है यहाँ से लेकर वहाँ तक, ख़ास तौर से वो मशीन उनको रखते हैं उसमें। अब करते क्या है, अब एक आदमी आता है, एक ही आदमी आता है, वो एक बटन दबाता है, क्या कहते हैं बिस्मिल्लाह अल्लाह, तो उसने हाथ में छुरी ले ही नहीं, सिर्फ वो वहाँ पावर का बटन दबाता है। जब बटन दबाया तो जितने भी ये बेड़े यहाँ से लेकर वहाँ तक हैं, तो नीचे से एक ब्लेड निकलता है ऐसे, क्या, और वो उनको क्या करता है, उनकी गर्दन काट लेता है, उनको भागने का मौका भी नहीं होता, वो इस तरह से वो पिंजरे बनाए जाते हैं। अब मसला पेश आ गया कि ज़बह करने वाला एक ही है और हाथ में उसकी छुरी भी नहीं है, तो बटन दबा के उसने बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कर लिया, तो ये सारे हलाल हो गए या हराम हो गए? ये मसला है आज भी दुनिया में। इसके लिए उलमा किराम बैठ गए, क्या कि इसको हम जायज़ करा दें या नाजायज़ करा दें? तो मुझे बताइए ये मसला कुरान शरीफ में होगा कहीं, हदीसों में है कहीं? कहीं भी नहीं। इससे मालूम ये हुआ कि जो जो नए मसाइल उम्मत में पेश आएंगे तो फुकाहे किराम जमा होकर क्या फिर वो उम्मत को बता देंगे ये जायज़ है या नाजायज़ है। और इधर से एक बशारत भी है, फरमाया कि ला तजतमी उम्मति अला दलाला, मेरी सारी उम्मत गुमराही पर कभी मुत्तफिक नहीं हो सकती, क्या
मेरी सारी उम्मत गुमराही पर, यानी एक चीज़ गलत है क्या? तो सारी उम्मत जमा होकर उसे कहेंगे सही है, का ऐसा अल्लाह करने नहीं देगा, ऐसा अल्लाह करने नहीं देगा। इसी तरह से आज टेस्ट होता है डीएनए का, है ना। सवाल है कि उससे नसब साबित हो गया नहीं, नसब साबित हो गया। तो एक आदमी इनकार करता अपने बच्चे का, बीवी पर इल्ज़ाम लगाया ये मेरा बच्चा, ऐसा बहुत होता है, उसे कहते चलो टेस्ट करा देंगे। अब शरीय एतबार से शरीयत बता देगी कि ये जो एक टेस्ट है इसका एतबार किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। अब इसका बेटा माना जाएगा या नहीं माना जाएगा, इसको वरासत मिलेगी या नहीं मिलेगी। ऐसे ही आज पहले ही टेस्ट करते हैं, बच्चा पेट में होता है तो डॉक्टर कहते हैं ये अब नॉर्मल है क्या, उसको जेनेटिक टेस्ट कहते हैं। अब सवाल ये है कि ये 7 महीने का हो गया क्या, तो इसको गिरा सकते हैं नहीं गिरा सकते, वो ज़िंदा है क्या, लेकिन एबनॉर्मल है। तो अब डॉक्टर उससे कहते हैं कि ये तो सारी ज़िंदगी ऐसे ही रहेगा, मौजूद रहेगा। अब वो पूछता है शरीयत से अगर मैं हम इसको गिरा देंगे तो मुझे कत्ल चढ़ेगा या नहीं चढ़ेगा क्या, क्योंकि कुरान पाक में है ना कि तुम वला तक्तुलो औलादकुम, ये तो बाकायदा उसको कत्ल कर रहा है, उसमें जान पड़ी हुई है, उसमें जान, हाँ अब नॉर्मल है। ये मसला है उलमाए किराम के सामने, किन के सामने जी, तो सारे बैठ कर उन्होंने इसको बता दिया जायज़ है या, तो जाहिर सी बात है ये मसला कहाँ कुरान पाक में है, ये हदीसों में है क्या ये? ऐसे इस वक्त इंश्योरेंस का मसला है ना कि प्रॉपर्टी इंश्योरेंस है, इंसानों की इंश्योरेंस है, फिर हालात के एतबार से कहाँ कहाँ जो वो अमला को ख़तरा होता है, कहाँ नहीं होता है, तो ये मसाइल कहाँ हैं वहाँ, तो उम्मत में पेश आती नहीं पाती, या तो किसी से पूछना ही नहीं है। इसलिए फरमाया कि फुकहा किराम के लिए अल्लाह ने एक मैदान रखा है, और अजीब बात यह है कि वो फिर हवाले भी देते हैं। मैं 2-3 दिन पहले पढ़ रहा था, एक पोस्टर छपा है मोबाइल के बारे में, किसके बारे में, फिर एक साथी आया, मैंने कहा इसको फ़ोटो खींच लो। तो अब कुरान पाक में मोबाइल का तज़किरा है, हदीसों में है, अभी तो मेरे ख्याल में 100 साल पहले भी मोबाइल का तो वजूद ही नहीं था, लैंडलाइन तो थी कहीं कहीं, और ये मोबाइल तो अभी चंद साल पहले आए। तो लिखा है मोबाइल शरीयत की रोशनी में इसके आदाब क्या, कि किस वक्त फ़ोन कर सकते हैं किस वक्त नहीं, तो उसमें लिखा है कि जो वक्त आराम का है उस वक्त फ़ोन मत करो। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आप किसी के घर में जाएंगे और रात का वक्त है और आप दरवाज़ा बजा रहे हैं क्या, ये देखना है ना कि मजबूरी में कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, तो अक्ल हैरान हो जाती है ये क्या। उसमें ये भी लिखा है कि एक आदमी जो चोरी चुपके उसकी जो है वो रिकॉर्डिंग हो रही है क्या, तो ये जायज़ है या नाजायज़ है। एक आदमी जा रहा है चुपके से आपने उसकी रील उठाई, ये उसमें जासूसी में आएगा ना, तजस्सुस जिसको कहते हैं, है ना। ये सारे मसाइल उसने लिख दिए और हवाले भी लिख दिए, हवाले भी किताबों के हवाले लिख दिए। इसी को कहते हैं कि कुरान पाक और अहादीस और फुकाह किराम के उसूल को सामने रखकर नए मसाइल का जवाब दे देना है। ऐसे अल्कोहल है क्या, ये अल्कोहल डाला जाता है दवाइयों में भी और इतर में भी जिसको हम इस्तेमाल करते हैं। दवाइयों में इसलिए डालते हैं ताकि वो ख़राब ना हो जाए, प्रिजर्वेशन, इसको ज़रा और वक्त निकले। पहले ज़माने में शहद डालते थे क्या, इसे जो यूनानी अद्वियात होते हैं इसमें शहद मिलाया जाता है, और वो तो एक्सपायर होते ही नहीं, एक्सपायर लिखने वो क्यों कह दें कि जो शहद जो है ना ये ख़राब नहीं होता। किताबों में लिखा 3000 बरस तक भी शहद ख़राब नहीं होगा क्या, 3000 साल तक शहद ख़राब ही नहीं होगा, रंग चेंज हो सकता है। तो आप जिस चीज़ के अंदर आप शहद मिलाएंगे क्या, ये किताब में लिखा है, तो वो चीज़ भी ख़राब नहीं होगी। आप तजुर्बा कर लीजिए, आप एक सेब लाइए और उसको रख दीजिए किस में, शहद के अंदर, और शहद का मटका है उसमें रख दीजिए, 2 साल के बाद निकालिए वो वैसे ही निकलेगा क्या। आप अंडा रख लीजिए किसके अंदर, शहद के अंदर अंडा रख दीजिए, पता नहीं अल्लाह ने शहद में क्या चीज़ रखी है। बहरहाल ये है, तो इतर हम इस्तेमाल करते हैं उसमें इसको लगाया जाता है, मिलाया जाता है। अब सवाल है कि वो कपड़ों में लगा लेंगे, अब कपड़े नापाक होंगे या नहीं होंगे। ऐसे जेलेटिन जो कैप्सूल के ऊपर जो होता है ना, उसको जेलेटिन कहते हैं, वो पता नहीं किन किन चीज़ों का बना हुआ होता है। अब वो ये है कि इसका खाना जायज़ है नहीं। ऐसे जानवरों के अज़ा इंसानों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, बकरी की आँख निकाल कर इंसान को लगा दी,
या बहुत सारी चीज़ें उनके वो ऑर्गन्स निकालते हैं और लगाते हैं, किन को? इंसानों के निकल। अब सवाल ये पूछता है कि मुझे ये करना जायज़ है या नहीं जायज़ है, शरण, वो शरण पूछता है ना, अब उसको जवाब देना है ना, तो ज़ाहिर सी बात ये मसाइल कहाँ लिखे हैं वहाँ। इसलिए फरमाया कि इन मसाइल में अवाम को उलमा की बात माननी पड़ती है, इसके ऊपर कोई चारा, उसको तकलीद कहते हैं। तो तकलीद का शुरू कौन कहेगा? ऐसे ही दुकानों की पगड़ी लेते हैं ना, आज दुकान तो है और किसी की, दुकान तो है और किसी की है, और वो पगड़ी लेता है और वो दुकान मालिक तो और कोई है, वो दूसरे को देता है। अब मसला ये आता है सामने, मसला कि जनाब मुझे पगड़ी लेनी जायज़ है या ना जायज़ है। बाज लोग कहते हैं ना कि है मिर्चु तम तो मुझे ये पगड़ी दी, तो उलमाए किराम ने इसका मसला बता दिया। और फिर सवाल ये है कि असली मालिक कौन है? क्या ये पगड़ी वाला है जो 10 साल से वहाँ किराए पर रह रहा है, उसने दूसरे को दे दिया, या असल मालिक वो है जिसने ये जो इसका हकीकी मालिक है? ऐसे कंपनी के अंदर शेयर्स लेते हैं ना, इसकी सैकड़ों शक्लें हैं। ऐसे मछलियाँ, क्या मछलियों की बै, पहले कहते थे कि मछली तालाब में है ना, ख़रीद फरोख जायज़ है नहीं जायज़, क्योंकि उसूल यह है कि जो चीज़ अपने हाथ में न हो उसकी ख़रीद फरोख जायज़ नहीं है। तो इसी तरह से जब तक कब्ज़ा में न करे कोई चीज़ वो बेच नहीं सकता। लेकिन आज तो फ़ोन पर ही होते हैं ना, वहाँ से सीमेंट की गाड़ी आई, अभी अपने कब्ज़े में नहीं ली, अभी वो कंपनी पर ही है, इधर से वो फ़ोन कर कहता है कि इसको वहाँ डाल दो, कहाँ? फलां दुकानदार के, फलां कस्टमर के पास, तो वहीं से गई। तो दुकानदार ने उस ट्रक को देखा भी नहीं। अब सवाल ये है कि यह ख़रीद फरोख जायज़ है या? इस तरह से हज़ारों मसाइल हैं। करेंसियाँ तब्दील की जाती हैं, ऐसे ही अगर ख़रीद फरोख्त हो तो एक मजलिस होनी चाहिए क्या? ऐसे निकाह होना चाहिए तो एक मजलिस होनी चाहिए, अब गवाह मजलिस में होने चाहिए। अब जिससे इजाज़त लीजिए वो यहाँ है नहीं, लड़का यहाँ है नहीं, वो दुबई में काम कर रहा है और निकाह हो रहा है, यहाँ निकाह हो रहा है, अब सवाल उसे पूछना है ना, अब फ़ोन पर पूछते हैं ना, मसला पेश आया, फ़ोन पर पूछने से उसके ये एतबार है या इसको इजाज़त दे दी जाएगी नहीं दी जाएगी, ये सारे मसाइल आते हैं ना। ऐसे इंटरनेट पर सौदा होते हैं, इंटरनेट पर ऐसे बहुत सारी चीज़ पानी में उगती हैं, किसमें? जैसे सिंघाड़े, जैसे सिंघाड़े, सिंघाड़ों के बारे में कुरान हदीस में कोई रिवायत नहीं है, इस पर उसूर देना है या ज़कात देनी की, और ज़कात और उसूर में अलग अलग मसाइल है ना। ऐसे किरम कशी करते हैं ना, अब सवाल है किरम कशी इस पर उसूरी देनी है या ज़कात देनी है? ऐसे बटाई पर हम देते हैं ना दुकान ज़मीन, अब उसूरी किस पर लाजिम है, जो असल मालिक है या उस पर या दोनों पर? या और कभी ऐसा भी हो सकता है एक गैर मुस्लिम है एक मुसलमान है, होती है ना, इसकी ज़मीन है इसका बाग है, अब सवाल है कि किस पर हम उसूरी लाजिम करेंगे, इस पर करेंगे या उस पर करेंगे? अरे जीपी फंड के मसाइल हैं जितने, जीपी फंड पर मिलने वाला वो चीज़ जायज़ है या नाजायज़ है? भैंस का हुक्म है क्या? इसका दूध हलाल है या हराम है? इसका गोश्त हलाल है या हराम? क्योंकि ना कुरान बग उसका तज़किरा ना हदीसों में है। इसकी कुर्बानी जायज़ है नाजायज़ है? खून के मसाइल हैं क्या? दूध का मसला तो मालूम है कि इसने इसका दूध पिलाया इस औरत ने, अब ये उसकी दूध रजाई माँ हो गई और वो रजाई बेटा रजाई बेटी होगी, अब उनके बच्चों में निकाह नहीं हो सकता है। लेकिन एक औरत जो है वो दूध नहीं पिलाती है, वो खून का एक पॉइंट दे रही है क्या? एक छोटे बच्चे को जो अभी 6 महीने का, किसका? तो इस औरत का खून निकाला और उसको भर दिया। अब सवाल है कि वो जो दूध से हुरमत साबित होती, खून से हुरमत साबित हो गया? तो ना हदीस में तो नहीं है ना। तो इन मसाइल को कौन कहेगा कि जी जनाब जो भी मर्जी वो कर लेंगे? तो फकाए किराम इन्हीं मसाइल को हल करते हैं। किडनी का हुक्म एक को निकाल कर दूसरे को दे सकते हैं नहीं दे सकते हैं ना, शरीय एतबार से, और फकाए किराम इसका मसला बताया है। पोस्टमार्टम जायज़ है या नाजायज़ है? दफन के बाद, दफन करने के बाद कब्र खोदने का हुक्म, खोद सकते हैं या नहीं खोद सकते हैं? कभी निकालना पड़ता है ना। इस तरह से एक मस्जिद पुरानी थी, उसको शहीद कर दिया गया, अब उसका मलबा है क्या? टीन है और पुरानी खिड़कियाँ हैं, इसको क्या करेंगे? क्या ये काबिल ताज़ीम है या नहीं? अगर ख़रीद फरोख्त करें तो उसके फिर किसको भी इस्तेमाल करेंगे? क्या हदीस में इसका तज़किरा होगा कहीं? लेकिन आज इसकी ज़रूरत पेश आती नहीं। आवाम पूछते हैं ना कि हमने अब पुरानी मस्जिद शहीद कर दी, तो हमको ये बता दीजिए कि वो टीन हम ख़रीद सकते हैं या नहीं ख़रीदते हैं? क्या ऐसे ही नीचे रख देंगे सड़े वहीं? तो ये मसाइल कितने हैं, तो बेशुमार
फ़ोन पर तिलावत के मसाइल, किस पर? टैप रिकॉर्डर से एक आदमी सुन रहा है, फ़ोन से तिलावत सुन रहा है, आप सजदे तिलावत लाजिम हो गया नहीं। कोल्ड स्टोर के मसाइल हैं, एक आदमी छः छः महीने चार चार महीने अपना माल रखता है, किसमें? कोल्ड स्टोर में। सवाल ये ज़खीरा अंदोज है या नहीं। एक आदमी ने 400,000 रुपए रखे हैं हज के लिए, किसके लिए? वो पूछता है कि मुझे इस पर ज़कात देनी है या नहीं देनी है। हाँ, इतना मसला है ना। और अजान के लिए ये है कि जब दाईं तरफ कहेंगे हय्या अलस्सलाह तो गर्दन मोड़नी है, बाईं तरफ हय्या अलल आज जो स्पीकर है स्पीकर तो पहले से लगा हुआ है, एक तो बाईं तरफ लगा, एक तो दाईं तरफ लगा हुआ है। अभी जो अजान दे रहा है ना, ये कहता है कि मुझे दाईं तरफ बाईं तरफ गर्दन घुमानी है नहीं घुमानी, हदीस में है या कहीं? अब इसमें मसला हुआ ना, इस मसले का तो जवाब बताना है ना। तो इन चीज़ों में जो लोग इत्तिबा करते हैं ना फुकाहे किराम की, तो उसको कौन शिर्क कहेगा? ये शिर्क में आएगा। सुभान अल्लाह, ये तो उम्मत की ज़रूरत है। गोबर बेचना जायज़ है नाजायज़ है? हदीसों में नहीं है क्या? तो आज गोबर बेचते हैं ना, आ खरीदते हैं बागों के लिए। एक बच्चा पैदा हुआ उसकी 6 उंगलियां हैं, कितनी होती हैं छो की नहीं होती है? अब वो पूछता है कि मैं इसकी 1 उंगली काटूँ या ना काटूँ, गुनाहगार तो नहीं हो जाऊँगा? ये मसला ना कुरान पाक ना हदीस पाक में, किताबों में लिखा है, किताबों में। तो मुझे बताइए अब क्या कुरान और हदीस पाक में सारे मसाइल आएंगे? हवाई जहाज़ के मसाइल हैं, रेलों के मसाइल हैं, और क्या क्या मसाइल हैं। नकली दांत लगाते हैं नहीं लगाते हैं? दांत वोटू से आसान सॉरी कुछ है ना। अब सवाल है कि ये नकली दांत जो लगाने जायज़ हैं ना जायज़ हैं? या एक आदमी का इंतकाल हुआ, उसके दांत हमने फिट किए थे, अब ये निकालने हैं, इसके साथ उसको दफन करना है, क्या ये मसला नहीं है? लेकिन क्या हदीस में ये मसला आएगा? नकली बाल भी लगाते हैं क्या? अब ये पूछना है कि नकली बाल लगाने जायज़ है ना जायज़ है? क्योंकि वहाँ तो हदीस में बालों के साथ बाल मिलाएगा तो उसके लिए ये वईद है, आया ना, औरतें बालों के साथ बाल मिलाती हैं, लेकिन इसके सर पर तो कुछ भी नहीं। अब मसला ये है कि यही आदमी गया उम्रा करने के लिए, किसके लिए? और सर पर लगाए हैं नकली बाल, क्या लगाए हैं? या अपने इधर से बाल निकाल के इधर तक लगाए हैं, इसने थाल करन तक ये। अब सवाल है कि अब हलक करना है ना, हलक के माने आते हैं उस तरह से साफ करना। अब ये उस तरह से साफ करेगा बेचारा, उसकी तो सर पर तो कुछ रहेगा ही नहीं, और इतने 60,000 रुपये ले लिए किसने? डॉक्टर ने। लेकिन उसको जाना है ना वहाँ, आज में जाएगा बेचारा भी नहीं। अब वो पूछता है, ये मसला बिल्कुल सामने आया है, वो लोग कहते हैं कि हमको क्या करना है, हलक करें या ना करें? हलक नहीं करेंगे तो हलाल ही नहीं होगा। मुझे बताए ये मसला पेश आया उम्मत के? नहीं। ऐसे एक जानवर उसका एक्सीडेंट हो गया, जानवर का गाय की टांग टूट गई या और बीमार हो गई, लेकिन मरती नहीं, अब क्या है अजाब में? तो घरवाला आके कहता है मैं इसको ज़बह करूँ, है बकर सा खास क्या? अब कुछ पानी में फिकन पेड़ होना, अब बात समझ आ गई। अब उसको मसला बताना है ना, फुकाहे किराम ने ये मसला लिखा है क्या? जी उन्हें लिखा है कि इसको ज़बह करना जायज़ है या नाजायज़ है। एक शख्स बावजू है, आया नमाज पढ़ने के लिए, लेकिन बाल उसके लंबे हो गए थे, उसने कहा चलो अभी 10 मिनट नमाज में है, तो नाई से कहा मेरे बाल काटो, उसने मशीन का दी खटखट खटखट कर सब साफ किया। अब वो कह रहा है कि भाई जिन बालों पर मैंने मसा किया था, क्या जिन बालों पर वो बाल तो उतार के उसने डस्टबिन में लगा लिए। अब वो कहता है कि जनाब मुझे सिर्फ मसा दोबारा करना है या सारा वजू करना है, या मेरा मसा बरकरार है, क्या ये मसला पेश आ सकता? नहीं आ सकता, आ सकता है ना। तो उसे कहेंगे चूँकि तुम किसी की तकलीफ नहीं करते हो, तुम हदीस में तलाश करो। कब तक तलाश करेगा, है ना? एक आदमी बेचारा नाजरा भी पड़ा हुआ नहीं है, इसलिए वो बात कहनी चाहिए जो माकूल हो, है ना। आंख बंद करके कह देना बस शिर्क है शिर्क है, इन मसाइल का जवाब कौन बताएगा? कसम खुदा की हम जो उलमा वगैरह या मुफ्तियाने किराम जो है ना नाम के ही सही, हम भी इन मसाइल को हल नहीं करेंगे। क्यों? जब तक चोटी के उलमा क्या बैठ के उसको हल नहीं बताएंगे, तो एक आम आदमी बेचारा वो कैसे हल करेगा? खुद उसे कहेंगे कुरान हदीस आसमान पढ़न, खुद हदीस और कुरान को हल कर लो, हल हो जाएगा। इसी तरह से एक आदमी जो है वो वजू करके आए, फिर नाखून उठा लिए, क्या उठा लिए? तो आप सवाल है कि नाखून जो कट गए ना, आप दोबारा हाथ धोने हैं या नहीं है, ऐसे करना है नहीं करना है? मस्जिद हराम में तवाफ़ होता है ना,
क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबे किराम ने, ताबेईन ने दूसरी तीसरी चौथी मंजिल पर कभी तवाफ़ किया? तो वहाँ मंजिलें ही नहीं थी उस ज़माने में, सिर्फ काबा था। हाँ, नीचे करते थे ना। तो मुझे बताइए, आज ऊपर तवाफ़ करते नहीं करते हैं? अगर कोई पूछेगा कि मुझे मेरा तवाफ़ हो गया या नहीं हो गया, उसको जवाब देना है ना, तो कहाँ से निकालेगा वो, है ना? तो फुकाहे किराम कहेंगे कि ये तवाफ़ हुआ या नहीं हुआ, तभी तो हो जाएगा। अच्छा, बहुत सारे मसाइल हैं। अच्छा, नौ मुस्लिम है एक शख्स क्या? 40 साल की उम्र में उसने कलमा पढ़ा, 20 साल की उम्र में कलमा पढ़ा। अब खुतना करना है या नहीं करना है, हदीस से जवाब देना पड़ेगा। किससे मिल जाएगा जवाब? क्या ख्याल है, मिलेगा जवाब? कुरान पाक में है कहीं नौ मुस्लिम उसने इस्लाम कबूल कर लिया? अब खुतने का मसला है, और खुतना इधर से सुन्नत तो है ना, और शायर इस्लाम में से। अब उसको क्या करना है? फुकाहे किराम ने लिखा है जी, तुमने लिखा है कि इसको करना है या नहीं करना है। अमानत की रकम थी क्या? वो ज़ाया हो गई। मस्जिद के पैसे उसके घर में थे, चोरी हो गई क्या? अब सवाल है कि मस्जिद का खजांची था ना, 2 लाख रुपए इसके चोरी हो गए। अब मसला आया कि इसको देने या नहीं देने, देने हैं या नहीं? तो फुकाहे किराम बता देंगे इसको ये देने हैं या नहीं। दर्जी की दुकान अल्लाह बचाए जल गई, उसमें दर्जनों लोगों के कपड़े थे। कितने? अरे बहुत सारे लोगों के। किसी का कमीज पाजामा था, किसी का फेरन था, किसी का और था। अब उससे कहते हैं कि हमारे कपड़े दे दो। अब वो क्या देगा बेचारे, वो तो जल गई ना सारी दुकान। अब मसला ये है कि उनको हक है मांगने का या नहीं, और ये उसके ज़िमान, इसका कपड़ों का ज़िमान दर्जी पर है या नहीं। सब लोग कहते हैं शरीयत ही वही थी, है ना? सब कहते हैं भाई शरीयत अगर देती है तो हम ले लेंगे आपसे, अगर शरीयत कहेगी नहीं तो नहीं। जाहिर सी बात है, ये मसला कहाँ लिखा होगा? तो फुकाहे किराम बताएंगे ना। ऐसे एक आदमी ने दूसरे को साई दे दी, उसको साई कहते हैं हम, फिर सौदा नहीं किया क्या? ये बहुत होता है यहाँ। बाग खरीदा, साई दे दी, फिर खरीदा ही नहीं। ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती। अब ये जो साई वो ले गया ना 10,000 रुपये, 20,000 रुपये, ये किसका हक है, ये किसका? बात समझ आ गई? यानी ये ऐसे पुराना कब्रिस्तान है, 100 साल हो गए उसमें कोई दफन होता ही नहीं, लोगों के उसके बगैर कोई ज़मीन भी नहीं, कब्रिस्तान और भी हैं, वो कहते हैं हम मस्जिद बनाना चाहते हैं क्या? है ना, अब उनको बताना है मस्जिद बना सकते हैं नहीं बना सकते। बाज लोग नीचे दुकानें बनाते हैं ऊपर मस्जिद, ऊपर अब वो पूछते हैं कि हमने नीचे दुकानें बनाई ऊपर मस्जिद, ये ऊपर वाला हिस्सा शरीफ मस्जिद बन गया नहीं बन गया? आज तो नायलॉन की और प्लास्टिक की चूड़ियाँ होती हैं, चूड़ियाँ इसको कहते हैं नमाज कांकनी बंगड़ी, है ना? अब वो सवाल ये है कि जो सोने चांदी के अलावा दूसरे धातु से बनाई जाती हैं, औरतों के लिए उसका पहनना जायज़ है या ये है ना, ये चीज़ें और बहुत सारे मसाइल हैं। ऐसे ईद की नमाज पहले दिन हुई नहीं क्या? क्या किसी वजह से नहीं हुई? बात समझ आ गई? तो मसलन हालात ऐसे थे नहीं पढ़ पाए, तो मुझे बताइए दूसरे दिन पढ़नी है या नहीं पढ़नी है? इस ना मसल तो उसको बताना है कि तुम हदीस से पेश कर लो, ताकि हम फुकाहे किराम ने ये भी लिखा है कि ये दूसरे दिन पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते। ऐसे एक आदमी वजू करके आ गया, मसा करना भूल गया, मसा करना भूल गया, मस्जिद में आ गया, मस्जिद में पहुंच गए। अब सवाल है कि उसको याद आ गया फो मैं तो मसा करना भूल गया, अब वो वापस जाएगा सिर्फ मसा करना है कि पूरे वजू को लौटाना है? ऐसा पेश आ सकता नहीं आ सकता है? तो फुकाहे किराम ने लिखा है कि इसको सिर्फ मसा करना है या सारा वजू लौटाना है। अच्छा, अजानें बहुत होती हैं, होती ना, तो बताइए कितनी अजानों का जवाब देना है? पहली अजान का देना है या आखिरी अजान का देना है? अपनी मस्जिद का अजान का जवाब देना है या दूसरी मस्जिदों का? तो मुझे बताइए ये सारी चीज़ें मसाइल हैं या नहीं? ये तो मैं चंद एक मसाइल थे जो जल्दी में से उसको मैंने नोट किया है, तो वरना इससे पता नहीं कितने और मसाइल हैं, और नए मसाइल भी आएंगे क्या? जी, नए मसाइल भी पेश आ जाएंगे। तो बहरहाल ये फरमाया अल्लाह ताला ने, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके ऊपर इस कुरान पाक को नाजिल फरमाया, लितुबय्यिना लिन्नास, ताकि आप इसको वाज़ह करें, वजाहत करें किन के लिए? लोगों के लिए। तो वो वजाहत की, और बाद में सिलसिला चलता रहेगा। और ये जो नए नए मसाइल पेश आए ने,
ये सिर्फ अपने अक्ल से नहीं, ये फुकाही कराम ने उसूल मुतैन किए, क्या उसूल मुतैन किए हैं। किताब में लिखा है एक आदमी घर से निकला वजू करके, और अल्लाह हिफाजत फरमाए इंटेस्टों से तो बहुत डर लगता है, तो उसको यूरिन टेस्ट करना था और यूरिन रखा है अपने बोतल में, किसमें रखा है बोतल। और बोतल है जेब में, बोतल है जेब में। इतने में अजान हो गई, उसने कहा चलो पहले नमाज पढ़ लेंगे फिर उसको उसके पास जाएंगे, किसके पास, लेबॉरेटरी वाले के पास। वो आया और उसने नमाज पढ़ ली, तो बोतल कहाँ रखी है, जेब में रखी है ना। अब नमाज के बाद उसको याद आ गया, क्यों, वो पूछता मेरी नमाज हुई या नहीं, क्या मेरी नमाज बताइए, ये कुरान हदीस में कहीं होगा लिखा, लेकिन ऐसा मसला पेश आ सकता नहीं आ सकता। अभी सुना वरुण, या तो उसको कहनी भाई तुम्हारी नमाज हो गई, तुम्हारी नमाज अल्लाह खैर सल्ला ठीक है, दोबारा दोहराने की जरूरत, या उससे कहेगी भाई तुम्हारी निज़ाम नमाज ही नहीं हुई, दोबारा पढ़ लो दोबारा। तो किससे पूछेगा, खुद हल करेगा, खुद तो हम भी हल नहीं कर सकेंगे। फुकाही किराम ने लिखा है कि इसकी नमाज हुई या नहीं, इसकी नमाज। ऐसी एक आदमी के जेब में अंडे हैं और वो ख़राब हो गए हैं, क्या गंदा हो जाता ना अंडा, तो अच्छा सुना गांध ठूल गंदा, तो उस वक्त था उसने जब घर में जाके तोड़ा तो वो तो ख़राब निकले, तो जब वो ख़राब हो जाता है गंदा हो जाता है ना, तो वो तो गया कि गलीस के हुक्म में आता। अब सवाल ये है कि पेशाब की बोतल का क्या हुक्म है, और जो अंडे उसने दो तीन रखे थे जेब में उनका क्या हुक्म है, तब दोनों का एक ही हुक्म है या अलग अलग है, दोनों का हुक्म एक ही है या अलग अलग। फुकाही किराम ने लिखा है उसका हुक्म अलग है, इसका हुक्म अलग है। तो मसला ये है कि इसलिए एक वसी मैदान है, ये वसी जहाँ फुकाही किराम ने मेहनतें की हैं, इसे नमाज के मसाइल लिख दिए, हज के मसाइल लिख दिए, अल्लाह अकबर, हज में इतने मसाइल पेश आ जाते हैं, इतने मसाइल पेश आ जाते हैं। मैं जब पहले हज को गया तो किताबें पढ़ने के बावजूद भी नए मसाइल पेश आए, क्या हाँ किताबों में लिखा है कि इमाम और मुक्तदी इनका इत्तिसाल होना चाहिए, क्या लेकिन वहाँ गर्मी बहुत होती है, कभी बारिशें भी हो जाती हैं ना ज़बरदस्त, तो दरमियान में पता नहीं कितनी जगह खाली रहती है, धूप में तो मताफ खाली रहता है क्या, और लोग सायों में नमाज़ पढ़ते हैं। तो मैंने देखा है कि इसमें तो दरमियान में तो इतने फुट हैं, 200-200 फुट बीच में जगह है। तो मैं वहाँ गया था, वहाँ एक मदरसा सौलतिया, वहाँ एक मुफ्ती साहब बैठते थे, मौलाना मुबीन साहब रहमतुल्लाह, यहीं के थे हिंदुस्तान के, वो वहाँ बैठे रहते जवाब आते थे मसाइल के, तो मैं उनके पास गया, मसाइल मैंने लिख दिए थे, ये मसला उसमें ये भी पूछा, मैंने कहा हज़रत यहाँ दरमियान में जगह बहुत खाली रहती है, तो जो खाली जगह है उसके बाद इत्तिसाल नहीं पाया जाता। हज़रत ने फरमाया ये मकान वाहिद है, क्या ये मकान है, यानी हरम के अंदर अंदर अलग हुक्म है और हरम से बाहर अलग हुक्म है, कि दरमियान में जगह हो तो नमाज नहीं होगी, चूँकि एक ही मकान है, तो इसमें अगर दरमियान में गैप रहेगी तो फिर भी नमाज हो जाती है, फिर भी नमाज हो जाती। तो बहरहाल ये है कि ऐसे मसाइल तो बेशुमार है जो पेश आते हैं वहाँ जाकर, बहुत सारे रमी के मसाइल और किस किस के मसाइल। तुम्हारा ये फरमाया वलअल्लहुम यतफक्करून, क्या और ये जो लफ्ज़ है वलअल्लहुम यतफक्करून, ताकि लोग गौर फिक्र करें, क्या करें, इससे मालूम ये हुआ कि अल्लाह तबारक ताला ईमान वालों को गौर फिक्र करने की क्या करते हैं, दावत दे रहे हैं कि तुम गौर फिक्र कर लो। बहरहाल उसके बाद जो आयत है أَفَأَمِنَ الَّذِينَ مَكَرُوا السَّيِّئَاتِ أَنْ يَخْسِفَ اللَّهُ بِهِمُ الْأَرْضَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا يَشْعُرُونَ أَوْ يَأْخُذَهُمْ فِي تَقَلُّبِهِمْ فَمَا هُمْ بِمُعْجِزِينَ أَوْ يَأْخُذَهُمْ عَلَى تَخَوُّفٍ فَإِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ يَا اللَّهُ تَعَالَى فَرْمَاتَ هَ جب دیکھتے ہیں کہ لوگ نڈر ہو گئے کیا کوئی ڈر نہیں ہے کوئی خوف نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا لوگ نڈر ہو گئے کیا لوگوں کے دلوں سے ہمارا خوف نکل گیا اور وہ تدبیریں کرتے رہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اور دین کے خلاف فرمایا کہ کیا وہ اس بات سے نڈر ہو گئے اَن يَقْصِفَ اللَّهُ بِهِمُ الْأَرْضَ کہ اللہ تعالیٰ ان کو زمین میں دھسا دے گا زمین میں دھسا دے گا او یاتیہم العذاب من حیث لا یشعرون یا آئے گا ان کے اوپر عذاب جہاں سے ان کو گمان بھی نہ ہو جہاں سے ان کو تو دو قسمیں ہوگی عذاب کی او یاخذہم فی تقلبہم یا پکڑے بندوں کو چلتے پھرتے کیا
तीसरा अजाब फमा हम भी मोजीन, और वह हमको थका नहीं सकेंगी, वह हमको हरा नहीं सकेंगी, किसको? अल्लाह ताला। आओ या खुद हम अला तखवुफ़, इसके दो माने हैं, या हम उनको एक साथ तो नहीं पकड़ेंगे लेकिन आहिस्ता आहिस्ता खींचेंगे, आहिस्ता आहिस्ता धीरे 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 खौफदारी करेंगे पहले उनको, ये मरा और ये डरा, ये मरा और ये फिर जो डरा वो भी मरा, वो भी तो डर आम हो गया डर, इस तरह से। दूसरा मतलब तो ये है कि आहिस्ता आहिस्ता उनको घटाते रहते हैं, क्या घटाते रहते हैं, घटाते रहते हैं, आखिर में पकड़े जाते हैं। तो जैसे बदर में हुआ, तो ये जो चार अजाब हैं, तीन अजाब अहले अरब के ऊपर मक्के वालों के ऊपर नहीं आए, यानी न तो अल्लाह ने उनको ज़मीन में दसाया जैसे कारून को, जैसे न तो कहीं से अचानक कोई अजाब आया जैसे भूचाल आ गया, जैसे तूफ़ान आ गया, हवा का तूफ़ान, दूसरी चीज़ों का, ये भी अल्लाह ने नहीं किया। चलते फिरते उनको पकड़ा, ऐसा भी अल्लाह ने, क्योंकि चलते फिरते भी अल्लाह पकड़ सकता है ना। आज तो अल्लाह ताला हिफाजत में हादसात की दुनिया है, कहीं हवाई जहाज़ गिर गया, क्या क्या उनको वहाँ गुमान में था जहाज़ गिर जाए, कहीं समंदर में समंदरी जहाज़ डूब गया, कहीं रेलें आपस में टकरा गई और कहीं गाड़ियाँ आपस में टकरा गई, कहीं गाड़ी जो है वो चली गई नीचे नाले में, पता नहीं 200 फुट 300 फुट ऐसा होता रहता है। ये अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं इन लोगों को पकड़ सकता हूँ चलते फिरते, क्या मेरा अजाब ऐसे भी आ सकता है, ऐसे भी आ सकता है, ऐसे भी आ सकता है। सवाल फिर अल्लाह ताला ऐसा क्यों नहीं किया है अरब के साथ, या ऐसा क्यों नहीं करते फ़ौरन सबों की पकड़ हो जाए? फरमाया फ़इन्ना रब्बकुम लरऊफुर रहीम, उसकी वजह तुम्हारा परवरदिगार तो बड़ा मेहरबान है, क्या है, बहुत रहम करने वाला है, जल्दी पकड़ता नहीं है, बहुत डील देता है। बोल एक जगह कुरान पाक ने फरमाया, अजीब आयत फरमाई अल्लाह ताला ने, फरमाया कि अफा अमीन अहलुल कुरा अन यातिहुम बासुना बयातुहुम नाइमून, क्या बस्ती वाले बेखौफ हो गए, उनके दिलों से अल्लाह का डर निकल गया और वो खूब नाफरमानी करते हैं, रात भर ढांस करते रहते हैं और क्या क्या करते रहते हैं, क्या वो इससे बेखौफ हो गए? यह कि हम बासुना बयातन, कि हमारा अजाब आएगा रात को, क्या वो हम नाइमून और वो सो रहे होंगे, क्या वो सो रहे होंगे और उसमें अजाब आएगा, अल्लाह ताला बचाए, सैलाब आ सकता है, अल्लाह बचाए, कोई और वारदात हो सकता है ना। ये आवा अमीना अलकुरा, क्या बस्ती वाले लोग बेडर हो गए, अब उनके दिलों में मेरा कोई खौफ नहीं है, खूब जो है वो जम के मेरी नाफरमानी करते हैं, उनको पता मालूम होना चाहिए। यातिहुम बासुना दुहाउं वहुम यलअबून, कि मेरा अजाब उनके पास आएगा दोपहर को, किसको? दिन में अजाब आए, वहुम यलअबून, और वो अपने किस्सों में मशगूल होंगे, लफ्जी तरह वो खेल रहे होंगे, वो सवाल ये कि तो सारे तो नहीं खेलते होंगे, कोई क्रिकेट खेल रहा होगा, कोई फुटबॉल खेल रहा होगा, बाकी तो अपने कामों में होंगे ना, इसलिए वहम यलाबून का एक तर्जमा वो अपने अपने लायानी किस्सों में मशगूल होंगे, क्या फजूल काम है। और मुबशिर ने यह भी फरमाया है कि अगर कोई दुकान में मशगूल है, बाग में मशगूल है, ड्यूटी पर है, तो फिर भी अजाब आएगा, तो लेकिन तज़किरे के खेलने वालों का उसका जवाब दिया है, जिस ज़िंदगी में दीन न हो, क्या तो खेलना तो खेल है ही, लेकिन वो कारोबार भी खेल है, क्या वो दुकानदारी भी खेल है, वो ज़मींदारी भी खेल है, वो बागबानी भी खेल है, वो नौकरी भी खेल, क्यों खेल? इसलिए है कि उसमें दीन नहीं, उसमें अल्लाह का खौफ नहीं है, तकवा परहेजगारी नहीं है, आखिरत की तैयारी नहीं। फिर अल्लाह ने फरमाया अफ़ामिनू मकरल्लाह, क्या लोग अल्लाह ताला की नागहानी पकड़ से, किसे अचानक पता नहीं बेखौफ हो गए? फला यामनु मकरल्लाहि इल्लल क़ौमुल ख़ासिरून, खुदा ताला की पकड़ से वही बेखबर रह सकता है, हाँ फला जिसको खसर जिसको तबाह होना हो जिसको। बहरहाल इन आयतों में अल्लाह ताला ने फरमाया कि हम चार तरह के अजाब कर सकते हैं अहले अरब को, कितनी तरह से? चार तरह के अजाब कर सकते हैं, लेकिन हमने फिर भी उनको अजाब नहीं दिया। हाँ, जो चौथी शक्ल थी वो सामने आ गई। चौथी शक्ल क्या थी? चौथी शक्ल यही थी कि बदर हुआ, क्या हुआ? बदर के मौके पर हुआ, वो अचानक हुआ, और मुसलमान तो बेसर सामान थे,
और सबको मालूम है कि बदर में किस तरह से उनको अल्लाह ने अजाब में पकड़ा। तो अल्लाह ताला ने एक जगह फरमाया कि ये जो अजाबों का तज़किरा आया अचानक वाला, ये कुरान पाक में है। पहले तज़किरा किया कारून का और फिरौन का और हामान का। कारून ये बड़ा मालदार आदमी था और बनी इसराइल में से था। तफसीर में लिखा है ये चचेरा भाई था मूसा अलैहिस्सलाम का। किसका? चूँकि फिरौन के साथ इतना जुड़ा हुआ था ये, तो बनी इसराइल पर बहुत जुल्म करता था, बहुत बड़ा मालदार था। फिरौन को तो सब जानते हैं, हामान उसका वज़ीर था। क्या इसलिए अल्लाह ताला ने सूरह अनकबूत में तीनों को एक जगह तज़किरा किया। क्या फरमाया? व कारून व फिरऔन व हामान। तो कारून फिरौन हामान। वलक़द जाअहुम मूसा बिल बैनाति फस्तकबरू फिल अर्द। मूसा अलैहिस्सलाम उसके पास आए वाज़ह दलाइल देकर, मौजज़ात देके, लेकिन उसने तकब्बुर किया ज़मीन में। क्या किया? हालांकि उसको तकब्बुर का हक नहीं। वमा कानू साबिकीन, और वह हमें हमारे अज़ाब से भाग न सके। क्या हमारे अज़ाब से भाग न सके? क्या अल्लाह के अज़ाब से कोई भाग सकता है? एक आयत है अल्लाह, या माशर अल जिन्न वल इंस इन इस्ततअतुम अन तनफुज़ु मिन अक़तारिस समावाति वल अर्ध फनफुज़ु ला तनफुज़ूना इल्ला बिसुल्तान। ऐ जिन्नात और इंसानो, अगर तुम भागना चाहो क्या भागो भागो भागो। कहाँ? कहा ज़मीन को भी पीछे छोड़ देना, आसमानों को भी पीछे छोड़ देना। ज़मीन को भी मिन अक़तारिस समावाति वल अर्ध ला तनफुज़ूना इल्ला बिसुल्तान। फरमाया तुम्हारे पास ताकत ही नहीं है, तुम्हारे पास कि ज़मीन के किनारों को छोड़कर तो कहाँ जाए, दूसरी ज़मीन में जाएंगे? आसमान को छोड़कर कहाँ जाएंगे? मतलब तो यह है कि अल्लाह की पकड़ से कोई बच नहीं सकता, कोई भाग नहीं सकता। इंसान की पकड़ से तो भाग बचेगा, कहीं घर में छुप गया, कहीं और दूसरे मुल्क में चला गया, लेकिन अल्लाह ताला की पकड़ से कौन कहाँ जाएगा? इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि वो हमें हमारे अजाब से भाग न सके। फकुलना खदना बिज़म्बी, हमने इन सबों को जिसका तज़किरा आया इनको हमने पकड़ लिया उनके गुनाहों की सज़ा में। किसमें? फमिनहुम मन अरसलना अलैहा सिबा। इससे पहले कौम आद और समूद का तज़किरा अल्लाह ने किया, फरमाया किसी के ऊपर हमने हवा भेजी। क्या? हवा का तूफ़ान भेजा। वमिनहुम मन अख़ज़त सैहा, अंदाज़ा लगाओ हवा कैसी होगी। कल तो मामूली सी हवा चली ना, देखिए कितने लोगों के घर जो है वो उड़ गए, छतें उड़ गई। ये अल्लाह ने फरमाया ये अजाब नहीं, एक हवा का झोंका है। लेकिन जिस कौम पर अल्लाह ने अजाब ही के लिए भेजा हवा को, तो उसका आलम होगा उस हवा का। और फरमाया वो हवा कितने 7 रात और 8 दिन मुसलसल चलता रहा। तफसीर में लिखा है पहले तो वो, क्योंकि वो बादल आ गया तो गर्मी बहुत थी और कहत साली भी थी, वो सब खुश हो गए कि काला बादल आ गया। नीचे कह लेंगे हाजा आरज़ुम तिरुना, अरे बादल आ गए अब तो बारिश बरसे की पहले नहा लेंगे। पहले अहले अरब की भी आदत है जब बारिश बरसती है वो अपने कपड़े निकाल के सिर्फ तहबंद लगा के मर्द हजरात आके उसमें बैठती, किस में? सहनों में। और ख़वातीन भी पर्दे के साथ अपने अपने सहनों में बंद रहता है सहन, सो लेते हैं बारिश। तो मैंने भी एक मतलब नकल की थी, मीना से आया था और अहराम बांधा हुआ था तो मुझे फिर बुखार चढ़ गया तो आदत नहीं थी ना, मैंने कहा चलो हम भी बारिश ले लें ऊपर, 10-15 मिनट तक बारिश में रहा। बहरहाल क्योंकि वहाँ बारिशें होती नहीं इसे खुश हो जाते हैं और वो सहनों में आते हैं, और बारिश रुक गई तो फिर गर्मी शुरू। यहाँ तो ऐसा थोड़ी चलेगा कि आदमी बाहर कहेगा कि मैं बाहर बारिश में रहूँ। तो इसलिए वो लोग सब निकले और वहाँ बैठे नीचे कि अब बारिश आ जाएगी, लेकिन बारिश आई नहीं, उसमें अजाब था। क्या था? जी तो आसपास जो पहले हवा चली तो हवा से आगे खतरनाक शोर और दरख्त देख रहे हैं उड़ रहे हैं दरख्त और क्या क्या हो रहा है, तूफान मच रहा है। वो घबरा के अपने कमरों में आकर अपने बैठे अपने घरों में, तो तफसीर में लिखा है कि ऐसी तेज़ हवा थी, हवा ने उनकी खिड़कियों के भी बाहर फेंक दिया और उनके दरवाज़ों को, और हवा कमरों में दाखिल हो गई और उनको दरवाज़ों से भागकर फेंक दिया, तो बाहर फेंक दिया, ढेर कर लिया। उसके बाद ऐसी तूफानी हवा चली तो सब के सब रेत के नीचे दब गए, सब के सब रेत के नीचे, एक लाश भी नज़र नहीं आती, सब के ऊपर रेत। उसके बाद दोबारा हवा चली
तो अल्लाह ने रेत उठा ली क्या? अब रेत उठ गई, अब उनकी लाशें निकली। फिर हवा इतनी तेज़ चली, हवा ने उन लाशों को उठा के समंदर में फेंक दिया। किसमें? क्या कुव्वत है अल्लाह, अल्लाह क्या ताकत है। तो ऐसे परवरदिगार की नाफरमानी करके आदमी कामयाब हो जाएगा? इसलिए फरमाया किसी के ऊपर तो हमने हवा भेजी, وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ, किसी को होलनाक अजाब ने दबा लिया। क्या होलनाक अजाब? आवाज़ें आ गई खतरनाक, जिसकी वजह उनके कलेजे फट गए। وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, और इन मुजरिमों में से बाज़ लोगों को हमने ज़मीन के अंदर घसा दिया, ज़मीन के अंदर, जैसे कारून और उसके बाकी साथी। وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, और कुछ ऐसे भी हैं जिनको हमने पानी में डबोया, जैसे फिरौन और जैसे कौम नूह। वमा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम, अल्लाह फरमाते हैं मैंने उन पर जुल्म नहीं किया, मैंने उन पर, अल्लाह ऐसा नहीं कि उन पर जुल्म करे, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, वलेकिन ये लोग जुल्म करते थे अपने ऊपर अल्लाह की नाफरमानी कर करके। इसलिए कि हम तो इसलिए दुनिया में आए हैं ताकि अल्लाह की फरमाबरदारी करें और उसके हुक्मों पर चलें, बल्कि उससे मोहब्बत करें। क्या करें? ये करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए? जो हज़ारों नियमतें देता है अल्लाह, कैसे खिलाता है, पिलाता है, सुलाता है, उठाता है, इतनी इतनी चीज़ें हमारे लिए बनाई। फरमाया कि तुम्हारे लिए सब दुनिया मैंने बनाई है, ऐ इंसान तुझे मैंने अपने लिए बनाया है, तुझे मैंने, ये इरशाद फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अद दुनिया खुलिकत लकुम व अंतुम खुलिकतुम लिल आखिरा, तो अल्लाह ताला की इबादत करनी चाहिए मोहब्बत के साथ। क्या मोहब्बत के साथ, पूरे उसके साथ, जज्बे के साथ। ये नहीं कि अल्लाह ने हमारे ऊपर ये हुक्म, नमाज़ें पढ़ो, रोज़ा रखो, बस बादल ना खास तब कहता है कि चलो पढ़ ही लेंगे, अब क्या करेंगे। जैसे काजी ने हुक्म दिया था कि भाई जो नमाज न पढ़े उसका रिपोर्ट पेश कर लो, क्या? तो बूढ़िया ने अपने उससे कहा, बहू से कहते कि हाँ बहू, अरे बेटे क्या पानी का लोटा लाओ। क्या? काजी की जान को रो, काजी की जान को, ये काजी ने हुक्म दिया कि जो नमाज न पढ़े उसका रिपोर्ट पेश कर लो। तो एक नमाज ऐसी भी होती है, एक नमाज होती है मोहब्बत वाली। क्या अल्लाह, हज़रत हाजी इमदादुल्लाह साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया, अगर महशर में अल्लाह मुझसे पूछे कि इमदादुल्लाह तुमको क्या चाहिए, क्या चाहते क्या हो, तो जाहिर सी बात है अगर हमसे पूछेंगे हम कहेंगे जन्नत दे दीजिए और बिला हिसाब किताब दीजिए और जल्दी दे दीजिए, क्या दीजिए, ताकि फ़ौरन पहुँच जाए। हज़रत ने क्या कहा, अगर अल्लाह मुझसे पूछेंगे इमदादुल्लाह तुम्हें क्या चाहिए, मैं कहूँगा या अल्लाह महशर के मैदान में अर्श के नीचे मुझे जाय नमाज बिछाने की इजाज़त दे दीजिए। क्या जाय नमाज बिछाने की? कि मुसल्ला बिछाऊँ और नमाज शुरू कर दूँ, नमाज ऐसा नमाज के साथ ताल्लुक़ है। और हदीस में है कि मेराज के मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए, फरमा मैंने मूसा अलैहि सलाम को उनकी कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा। अल्हम्दुलिल्लाह, अब ये नमाज दुनिया वाली नमाज तो है नहीं, पता नहीं इश्क मोहब्बत वाली क्या क्या नमाज है। ऐसे कश्मीरी बूढ़ा, अब तो उनका इंतकाल हुआ होगा शायद, उसे दो चार साथी मिले और जन्नत का तज़किरा करने लगे कि जन्नत में ये होगा, जन्नत में ये होगा, और दूध की नहरें हैं और शहद की नहरें हैं और हूरें हैं और बड़े बड़े मकानात हैं, सब सुन रहा बूढ़ा। उसने कहा कि नमाज आशे हो क्या? नमाज आइए, नमाज होगी वहाँ जन्नत में। उन्होंने कहा तब लाल तदगत गई नमाज पढ़ तदगत गए, कहा चाचा वहाँ नमाज का क्या काम? उसने कहा ता जन्नत क्या कर बुते, ऐसी जन्नत को मैं क्या करूँ जहाँ मुझे नमाज की इजाज़त न मिले। तो बहरहाल अल्लाह यही चाहते कि मेरे बंदे हाँ